So hello guys, my name is Nikhil and you are watching Technical Dubey Ji YouTube channel. So welcome to my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम DC 775 DC मोटर को रिपेयर करेंगे। तो भाई ये बहुत लंबी कंप्लीट वॉच करेंगे और कुछ छोटी सी वीडियो The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. तो हमने पहले ही उसको लॉक करके खोल लिया। हमको एक टायर चाहिए, टायर से पीछे ठोकेंगे तो कुछ निकल आएगा। उसको आर्मेचर निकाल लेंगे। ठीक है, आर्मेचर निकल ये फुल टाइप का रहता है। ये खराब है, नीचे आता है तो करना है, ऊपर करना है, क्या भी करना है मैं बता देता हूँ। टेप लगा देंगे या कोई भी चीज़ से जोड़ कर सकते हो। फेविक्विक से है ना, इतने पे ही जॉइंट रहेगा। फर्स्ट में हमें थोड़ा क्रीज लगा लिया और साफ कर लिया। देखो हमने टेप लगा लिया है। अब बिल्कुल ही सही बात हमारी। देखो हम इसको सेट कर देंगे। आराम से सेट कर देंगे। The highways till my shadow turns to sun rays, and we'll go through the wastelands, through the highways, and